दोस्तों, बच्चों की हिचकी आने से पेरेंट्स अक्सर परेशान हो जाते हैं और उसे शांत करने के उपाय ढूंढते हैं। दरअसल फेफड़ों के नीचे मौजूद झिल्ली की मांसपेशियों में संकुचन होने से हिचकियां आती हैं। इसके कई कारण हो सकते हैं, जिनमें बच्चों को तेज भूख लगने पर दूध पिलाना, बच्चे का दूध पीते हुए हवा का अंदर लेना और गैस आदि शामिल है। इनसे छुटकारा पाने के लिए नेचुरल रेमेडीज की मदद ली जा सकती है। आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं ऐसी 2 नेचुरल रेमेडी जो आपके बच्चे को हिचकी से आराम दिलाएंगी। पहली रेमेडी के लिए आपको चाहिए 1 गिलास पानी और 1 चम्मच शहद। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच शहद मिक्स कर लें। दोस्तों, शहद की मिठास शरीर की नसों को नियंत्रित रखती है। ये हिचकी रोकने के लिए बहुत फायदेमंद माना जाता है। इस पानी के 1 से 2 चम्मच आधे घंटे के भीतर बच्चे को पिलाते रहें। उसे जल्द ही आराम मिलेगा। दूसरी रेमेडी के लिए आपको चाहिए 1 चम्मच दही और थोड़ा नमक। एक चम्मच दही में चुटकी भर काला नमक मिला लें। आप चाहें तो इसकी क्वांटिटी एक बार में ज़्यादा भी बना सकते हैं। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो सफ़ेद भी मिला सकते हैं। कई बार इनडाइजेशन यानी खाना अच्छे से ना पचने की वजह से भी हिचकियाँ आ सकती हैं। ऐसे में दही आपकी मदद कर सकता है। दही में काला नमक मिला के खाने से इसके फायदे कई गुना बढ़ जाते हैं। हिचकी रोकने के लिए आप 1 गिलास पानी में 1 चम्मच इलायची पाउडर घोल के भी बच्चे को पिला सकते हैं। दोस्तों, इन होम रेमेडीज के अलावा कुछ और चीज़ें भी हैं जो बच्चे को हिचकी से आराम दे सकती हैं। बच्चे को सीधा खड़ा रख या फिर गोदी में लेकर उसकी पीठ सहलाएं। हल्की थपकी देना भी फायदेमंद हो सकता है। वैसे तो हिचकी बहुत आम बात है, लेकिन अगर आपके बच्चे को ये परेशानी अक्सर रहती है तो बेहतर रहेगा अगर आप एक बार अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें। साथ ही अगर आपके बच्चे को किसी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो उस स्थिति में इन होम रेमेडीज का यूज डॉक्टर से पूछे बगैर ना करें। तो दोस्तों, अब जब भी आपके बच्चे को हिचकियां परेशान करें तो इन होम रेमेडीज की मदद लें। अगर ये रेमेडी आपको हेल्पफुल लगी तो प्लीज लाइक का बटन दबाएं। अगर आपका बेबी केयर से जुड़ा कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। और ऐसे ही अमेजिंग बेबी केयर रेमेडीज के लिए सब्सक्राइब करें NBT। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा यूजर नेम है NBT हिंदी न्यूज़।